निशा खाना खाया? खाना खाया? खाना खाया आपने? खाना खाया? यार अगर बात की जाए डेली व्लॉगिंग की तो मेरे ख्याल में गलत ना होगी। मनहा आप बताओ। करना चाहिए 100 दफा। और मैं भी बोलती हूँ करना चाहिए 2-3 दफा। तो लास्ट नाइट मेरे कज़न से बात हो रही थी और उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि यार व्लॉगिंग तो तूने स्टार्ट कर लिया है तो व्हाई नॉट 100 डेज व्लॉगिंग चैलेंज, लेट्स गेट स्टार्ट द वीडियो। यार एक चीज़ तो बताना ही भूल गया मैं, आपको कुछ दिखाना है। जनीशा का गुच्छा। जनीशा अंदर जाना है? अंदर क्यों जाना? जाना जरा मना दरवाजा जरा खोलना इनका। ओके भैया। और उधर आना नहीं वरना मैं वापस ये कैसे खुलेगा अब? चलो आप छोड़ो भाई वैसे नहीं हो रहा, मेरे हाथ से लगती है। अंदर नहीं आना चलो पीछे हो जाओ पीछे हो जन्नत। पीछे तिन्नू मुन्नू को हाई कर लीजिए गाइस। ये लो क्योंकि मना जन्नत पीछे हो जाओ। खाना पीछे हो वो लोग बैठ जाएंगे। ये लो यार अभी इनको आए हुए 7 दिन नहीं हुए, ये देखें तो देखो। और यहाँ पे इन्होंने एक सुराख बनाया हुआ है जो यहाँ से अंदर जा रहा है और इस तरफ से वो में भी नजर आ जाए वो वहाँ से ना ये अंदर यहाँ से निकला हुआ है और एक वहाँ से एक उधर उस तरफ से गया हुआ है और एक मतलब इधर से निकला हुआ है। मतलब क्या बात है यार, क्या बात है। ड्यूटी बाहर गेट दे वे या अंदर हो? गेट पे। अच्छा माजर मोटरसाइकिल जरूरत है आना है, थोड़ा काम है तो मैं आना। अच्छा ठीक है जी, सही है ठीक। यार एक काम से फ़िलहाल अभी ना मैं फैक्ट्री जा रहा हूँ तो आप लोगों को कुछ रास्ते में टाइम लैप्स वीडियोस और कुछ शॉर्ट्स वगैरह क्लास के मिलेंगे तो साथ ही रहिएगा। के मुटिया पटोला
पिपल पतियां पाही चूड़ा खनके पंठन के मुटियारा आइया पटोला बनके गन्ना दे विच पिपल पतियां पाही चूड़ा खनके मेरे सोने वे माई मेरा किथे नहीं हो दिल लगना मेरे सोने वे माई मेरा किथे नहीं हो दिल लगना तेरा इंतजार है कहाँ करार है तेरी आस ही दिल को तो बॉयस सीन यार ये है कि आज मैं मतलब एटीएम कार्ड के लिए आया था। आपने वीडियो देखी होगी। तो मैंने काफ़ी ट्राई किया यार उसको एक्टिव करने की, लेकिन वो एक्टिव नहीं हो सका। मे बी सर्वर डाउन था, क्योंकि आपको पता है मंथ का स्टार्टअप है और सैलरीज वगैरह मतलब काफ़ी आई हुई होती हैं, तो उस वजह से वो एक्टिव नहीं हो सका। तो यार बाकी मैं कोशिश करूँगा कि अपने जो एरिया में है तो मे बी कल तो जाके एक्टिव करूँ उसको। अगर हो गया तो वेल एंड गुड, वैसे होना चाहिए। तो वो जो वीडियो होगी वो नेक्स्ट व्लॉग में ही ऐड होगी। इस व्लॉग को हम आज ही क्लोज़ करेंगे और आज ही मैं उसको अपलोड भी कोशिश करूँगा कि हो जाए। Stay a little longer with me, baby. Won't you stay a little longer with me, baby? Won't you stay a little longer with me? तो यार वापस आ गए थे घर, अभी थोड़ी देर हुई है, 10 मिनट हुआ है। तो लेट्स सी यार के रैबिट्स ने कुछ खाया है कि नहीं। ये चीज Where are you guys? सही नजर नहीं आ रहा, अब ठीक है। यार ये अंदर घुस कैसे लेते हैं ये चीज़। अच्छा पड़ा हुआ है इनका खाना वगैरह, अभी तक खाया तो कुछ नहीं इन्होंने। 2 मिनट, क्या बात है। बाकी यार आज का व्लॉग यहीं तक था, तो अभी व्लॉग को एंड करते हैं। होप सो कि आपने वीडियो काफ़ी ज़्यादा एंजॉय की होगी। तो इंशाल्लाह कल व्लॉग में मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। चलो जी यार साफ साफ कहता हूँ इतनी सी बात है मुझे तुझसे प्यार